क्योंकि मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगी कि दिस इज़ सच अ ह्यूज कैटास्ट्रफी ऑन सच अ लार्ज स्केल कि इस वक्त आई थिंक एन ऑर्गेनाइज इंस्टीट्यूशन अंडर सानिया निश्तर इज़ द बेस्ट आइडिया. वी सच बिग फैंस एंड फ्रॉम माई साइड फ्रॉम मारिया बी होल्डिंग्स I'd like to contribute 1 crore रुपया for this amazing initiative. Thank you so much. Thank you for giving us the opportunity. नहीं, और मुझे ये शिफा ने भी एक चेक दिया हुआ है, मैं अनाउंस नहीं करूँगा, बड़ा हैंडसम अमाउंट है. और मैं एक और ख़ास तौर पे एक सजाद हैदर हैं जो हमारे वॉर हीरो रह चुके हैं 1965 के अंदर, एयर कॉमोडोर थे. उनकी बड़ी उनका बहुत बड़ा नाम है एयरफोर्स के अंदर. तो उन्होंने ख़ास तौर पे आज 90 साल के, उन्होंने मुझे आके ख़ास तौर पे डोनेशन दी है इसके लिए. जी फातिमा, आप क्या कहना